दोस्तों, मौसम बदलने के साथ लोगों में सर्दी, जुकाम, खांसी और गले में दर्द जैसी समस्याएं हो सकती हैं। हवा में बढ़ रही गर्मी से परेशान कुछ लोगों को बार बार एलर्जिक रिएक्शन होते हैं। वहीं गर्मी और उमस से आराम पाने के लिए कुछ लोग जो बार बार बर्फ वाला पानी या फिर कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं और उन्हें भी जल्दी जल्दी सर्दी खांसी होती है। सर्दी गर्मी की इन परेशानियों से आराम पाने के लिए आप फिटकरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। दोस्तों, ड्राई कफ की परेशानी में फिटकरी का इस्तेमाल फायदेमंद होता है। आप ड्राई कफ की समस्या में गर्म पानी और फिटकरी के मिश्रण से गार्गल करें या फिर गरारे करें। इससे गले में दर्द और खिचखिच से आराम मिलता है। और दोस्तों, जिन लोगों को लगातार खांसी की समस्या हो रही है उनके लिए भी फिटकरी बहुत फायदेमंद साबित हो सकती है। फिटकरी में शहद मिलाकर खाने से आपको खांसी की समस्या से आराम मिल सकता है। और दोस्तों, क्या आप जानते हैं, अगर आपको खांसी के साथ साथ गले में दर्द की शिकायत होती है तो आप फिटकरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए तवे पर थोड़ी सी फिटकरी को भून लें और फिर इसे पानी में घोलकर पी जाएं, जिससे आपको काफी आराम मिलेगा। दोस्तों, मौसमी बुखार और सर्दी के साथ होने वाले बुखार से आराम पाने के लिए आप फिटकरी के पानी से नहा सकते हैं। इससे शरीर का टेम्परेचर धीरे धीरे कम होने लगता है, जिससे बुखार से आराम मिलता है। और क्या आप जानते हैं, कई लोगों को सर्दी जुकाम के साथ साथ छाती में बलगम बनने की समस्या होती है। अगर आपको भी बार बार ये परेशानी हो रही है तो आप फिटकरी को गर्म करके पानी में घोल लें और फिटकरी के पानी से गरारे करें, जिससे आपको काफी आराम मिलेगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।